हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कफ यानी खांसी के बारे में। चाहे क्रोनिक खांसी हो, किसी भी प्रकार का खांसी हो, ड्राई कफ हो यानी सूखी खांसी हो या फिर बलगम वाली खांसी हो, किसी भी प्रकार का खांसी हो, किसी भी मौसम में हो, सर्दी या फिर गर्मी का खांसी हो, तो एंटीबायोटिक खाने के बाद भी ठीक नहीं हो रहा है खांसी, रेमेडी जो बताया जाएगा आगे उसको आप यूज करके अपने क्रोनिक खांसी को ठीक कर सकते हैं। तो हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर आर्यन, हमारे यूट्यूब चैनल नॉलेजेबल टॉक विथ आर्यन में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। इस टाइम सर्दियों में ऐसी खांसी आ रही है जिससे खांसते खांसते व्यक्ति को उल्टी हो जाए, या फिर बच्चे हैं उनको ड्राई कफ यानी सूखी खांसी बहुत अधिक मात्रा में आ रहा है, हुफिंग कफ आ रहा है जिससे कि समय समय से बहुत ज़्यादा खांसी आ रहा है, और साथ में बलगम निकले या ना निकले, दोनों कंडीशन में समय समय से खांसी आना, इतना अधिक मात्रा में खांसी आना कि जैसे कि उल्टी हो जाए, हुफिंग कफ के अंतर्गत होता है। या फिर बलगम वाली खांसी जिसमें खांसने के बाद व्यक्ति को बहुत अधिक मात्रा में बलगम निकलता है, उस कंडीशन में उसको क्या दवा दिया जाए जिससे कि उसका खांसी तुरंत आराम लगना शुरू हो जाए। या फिर ऐसी सूखी खांसी आ रही हो जो कि बलगम जैसे कि गले में सट जाए, निकल ही ना पाए, उसको बार बार खांसी के माध्यम से निकालने की कोशिश किया जाए, बार बार खांसी आ रही है उसको बलगम को निकालने के लिए, लेकिन जैसे कफ सट सा गया हो अंदर और वो निकल नहीं पा रहा हो। सबसे पहले हम जानते हैं खांसी यानी कफ होने का काज यानी कारण क्या क्या है। सबसे पहला जो कारण है टॉन्सिल का बढ़ना, जिसे टॉन्सिलाइटिस कहते हैं, कॉमन कोल्ड, स्ट्रीप थ्रोट यानी गला का खराश या गला खराब हो जाना, लरेंजाइटिस गला बैठ जाना, वायरल इन्फेक्शन जैसे कि सर्दियों में या फिर गर्मियों में एक वायरल इन्फेक्शन फैलता है, उस वजह से वायरल इन्फेक्शन की वजह से खांसी आ रही हो, या फिर हुफिंग कफ हो यानी खांसते खांसते उल्टी ऐसा आने लगे, इतना ज़्यादा अधिक मात्रा में खांसी आए कि गला सूख जाए, एकदम पेट में दर्द हो जाए, छाती में दर्द हो जाए, इस प्रकार का यदि खांसी हो, एलर्जी की वजह से हो, या फिर अस्थमेटिक खांसी हो जिसमें कि सांस फूलने लगता है खांसते खांसते, गले में घड़घड़ाहट की आवाज़ आने लगती है, क्रोनिक ब्रांचाइटिस हो, या फिर ट्यूबरकुलोसिस यानी क्षय रोग की वजह से खांसी हो, किसी भी कारण से खांसी हो, आप इस दवा से अपने खांसी को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। इस सब खांसी के लिए हम आयुर्वेदिक दवा बताएंगे, इसके पहले हम आपको कुछ घरेलू नुस्खे भी बताएंगे जिसे यूज करके आप तुरंत किसी भी प्रकार का खांसी हो, सिरप पीने के बाद भी आराम न लग रहा हो, आपको तुरंत आराम लग जाएगा। आप यदि 2 चम्मच अदरक का रस, यदि आप 2 चम्मच अदरक के रस को थोड़े घी में मिलाकर उसको गर्म करके यदि आप तुरंत पी लेते हैं सुबह शाम 1-2 दिन तक, तो आपकी खांसी तुरंत से आराम लगना शुरू हो जाता है। जैसे आपकी खांसी आ रही है, आप तुरंत 2 चम्मच अदरक का रस निकालें और उसमें थोड़ा सा घी मिला के थोड़ा हल्की आंच में गर्म करके तुरंत पी लेते हैं, तो आपका तुरंत 1 मिनट के अंदर आराम लगना शुरू हो जाता है। इसके बाद हम आपको कुछ आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट भी बताएंगे, कुछ आयुर्वेदिक दवा बताएंगे जिससे आप मार्केट से ख़रीद कर आप उसको यूज करते हैं तो आपकी क्रोनिक खांसी भी ठीक हो जाती है। मधु एस्टी चूर्ण लगभग 3 ग्राम, गोदंती भस्म 500 मिलीग्राम, कफ केतु रस 125 मिलीग्राम, इसको आपस में ख़रीद के इतना इतना मात्रा में मिक्स कर लेना है, और ये जो मात्रा बताया गया है 3 ग्राम, 500 मिलीग्राम, 125 मिलीग्राम, ये सिर्फ इसका एक मात्रा हुआ है। एक मात्रा बना के आप सुबह शाम दोपहर यानी आप सुबह शाम दोपहर इसी तरह से एक एक मात्रा बना के गर्म जल ठंडे जल से लेते हैं सुबह दोपहर शाम, तो आपको तुरंत क्रोनिक कफ में खांसी में आराम लगना शुरू हो जाता है। ये सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो, सब कंडीशन में, सब दशाओं में ये काम करेगा। और दूसरी जो दवा है चंद्रामृत रस, चंद्रामृत रस को 1 गोली सुबह शाम, और जो पहली दवा बताई गई है मधु एस्टी चूर्ण 3 ग्राम, गोदंती भस्म 500 मिलीग्राम, कफ केतु रस 125 मिलीग्राम, यदि आप इन तीनों को मिला के सुबह दोपहर शाम इसका एक एक मात्रा बना के खाते हैं, और दूसरे में चंद्रामृत रस सुबह शाम एक एक गोली गर्म जल से लेते हैं, और तीसरे नंबर पे कफ सिरप आयुर्वेदिक का खरीद के लेते हैं, तो आपको पहले दिन से ही आराम लगना शुरू हो जाता है, और लगभग 7 दिन से 21 दिन में आपका क्रोनिक जो खांसी है वो ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी सवाल उठे
तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें और लाइक भी करें अच्छा लगे वीडियो तो। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।